अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं आप, ये हम ना अभी इसको काटने लगे। ये कोर कैसे कटती है वो हम आपको बताएंगे। हमने आपको इस वीडियो में पूरा राउंड बॉक्स किस तरह बनता है वो भी हमने आपको बताया हुआ है कि किस तरह मेकिंग होता है। अभी हम वीडियो बना रहे हैं ये कटती किस तरह। ये देखें आप, वो मशीन ऊपर आई और ये कट गई। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हम इसको निकालेंगे ऐसे करके बाहर, इसको इधर डब्बे में डालेंगे। ये डब्बा रखा हुआ, ठीक है, वापस यही कोर लगाएंगे। अच्छा, इसमें ना बहुत सारी हैं, यानी कि बहुत सारा भी एक साथ कट सकता है, लेकिन क्या है ना कि ये बहुत ख़तरनाक है, तो इसलिए हम एक एक करके काट रहे हैं। देखें कट गया, बड़ी आसानी से कट गया और हमने इसको निकाला और इसी तरह हमने यूँ किया और इसको बॉक्स में डाल दिया। ठीक हो गया। फिर दोबारा लगाया हमने इसको और दोबारा हमने कटिंग किया। तो ये देखें आप, ये मशीन रुक गई। अब हम दोबारा निकालेंगे, ऐसे हाथ से भी निकल आएगा। हमने बॉक्स में इसको उधर फेंक दिया है, इधर देख सकते हैं आप, ये कटिंग हुआ है। अब ये दोबारा ऐसे होगा तो फिर हम इसको ऐसे करके फेंक देंगे। गरीबों वाला पंखा दिया हुआ मेरे, इससे हवा खा रहा हूँ। ये कंप्रेसर है जिससे ये चीज़ नीचे आती है, कंप्रेसर से ये चीज़ नीचे, कंप्रेसर हवा देता है और फिर यहाँ पे आती है। ठीक है, कंप्रेसर हवा देगा इसमें, यानी कि इसका पार्ट्स उधर लगा हुआ है, नीचे वहाँ पे लगा हुआ है उसके नीचे। तो बस उसको प्रेशर देता है और प्रेशर दे के फिर ये चीज़ नीचे आती है और नीचे एक मोटर भी लगी हुई है जो इसको रोटेट कर रही है, घुमा रही है। ठीक है, ये देखें मज़ेदार काम, कितना अच्छा काम कि आपको बता नहीं सकता मैं। अच्छा, हवा आ रही हो तो माजरत, क्योंकि इधर गर्मी बहुत है, आपको मालूम है दुबई में गर्मी बहुत पड़ती है। तो बहुत अच्छा हिसाब किताब है। कटिंग कर रहा हूँ मैं, ये देखें, और मज़ेदार हो गया। ये भी छोटा हो गया, पहले बड़ा था ये छोटा हो गया। छोटे पाइन तो बड़े पाइन, तो आप देख सकते हैं ये हो गया। कोशिश कर रहे हैं कि हम छोटे पाइन और बड़े पाइन से मिलें जाके, लेकिन पता नहीं मिलते भी हैं या नहीं मिलते, ये भी नहीं मालूम। अब ये देख सकते हैं ये कट रहा है फाइनल इसका। ये जो चीज़ है ये वेस्टेज नहीं है, इसमें से हम एक टॉप निकालेंगे छोटा सा, सही है, 3.2 का टॉप निकालेंगे और फिर हम लगाएंगे उसको इसके ऊपर, यानी कि ये बॉटम बनेगा, ये टॉप बनेगा। हम इसको वेस्ट नहीं करेंगे, इधर एक डब्बा रखा हुआ छोटा सा, इसमें डाल देंगे और इसको निकाल के हम यानी मेन डब्बे में डाल देंगे, ये डब्बा। ठीक है, और दोबारा लगाने लगे फुल कोट, और फुल कोट दोबारा काटने लगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई हुई। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा अगर किसी भी भाई को अच्छी लगी हो तो। शुक्रिया। काम कर रहे हैं हमारे, ये गर्मी में, गर्मी नहीं है, एसी लगा हुआ है, झूठ बोल रहा है, गर्मी किधर गर्मी है, ठंडा एसी में काम कर रहा है और पेपर तोड़ रहा है। देखो बड़ी बारीकी से पेपर तोड़ रहा है, ये राउंड बॉक्स का पेपर तोड़ रहा है। महमूद अच्छे से तोड़, बता रहा हूँ मैं, अच्छे से तोड़। ये सारा सत्यानाश तो तूने इधर ही कर दिया, लेमिनेशन वाला और सत्यानाश करेगा, ये जाते जाते ऊपर ख़राब हो जाएगा। वाह यार वाह, बंदा तरतीब अच्छा कर। हाँ अच्छा, सही है, सही है, सॉलिड प्रिंटिंग है ना इसलिए। अच्छा जी, महमूद भाई पेपर तोड़ रहे हैं, देख सकते हैं आप। और ये यहाँ से ऐसा मशीन में भी लगा रहे हैं। मतलब कलर इसमें डिफरेंट नज़र आ रहा है, कैमरे में उधर डिफरेंट है। चक्कर क्या है? कलर ये वाला आएगा, ये वाला कलर आएगा। अच्छा, यानी डार्क है ज़्यादा, दूसरा हाथ नहीं है ना। महमूद भाई ने यहाँ से पेपर लिया। पेपर लेने के बाद थोड़ा सा ले, ज़्यादा नहीं, क्योंकि आर्ट पेपर है, बहुत वजनी होता है। पेपर लिया, महमूद भाई ने तोड़ना शुरू कर दिया। ये देखो, ये सोशल डिजिटल मीडिया पे फेमस हो रहे हैं और माशाल्लाह अच्छे से जो है ना वो काम कर रहे हैं। ये देखो तोड़ रहा है मेरा भाई। तोड़ो यार, कैसे तोड़ते? हाँ, ये इस तरह देख लो, टेक्निक देख लो भाई। किसी ने प्रिंटिंग मशीन पे जाना हो तो इस तरह तोड़ना है पेपर। ठीक है, ये टेक्निक शादी के बाद बेगम के पैर भी ऐसे तोड़ेगा, देख लो आ रहे हैं। तुमने तोड़े क्या? देख लो, एक टांग कंधे पे रख के दबा दे लो। अरे इसका पास निकलना मुश्किल है यार। क्या बोलता है?
ये देखो माशाल्लाह से भाई ने तोड़ दिया पेपर। धर्म की नोट भी ऐसी धर्म की नोट भी छपती है। धर्म पे कभी काम किए छापेंगे, मारेंगे बाद में हमें पकड़ के। बहरहाल ये लगा दिया भाई ने। माल्टा बना रहे हैं, माल्टा। बदा को नहीं दिखा सकते, बदा ने अभी कमीज़ भी नहीं पहनी। बाद में सब पूछेंगे कमेंट्स का, यार ये लोग क्या है, ये क्या है। ये देखो बाबर भाई बोल रहे हैं गर्मी आ रही है भाई। वो देखो एसी लगा हुआ चल रहा है माशाल्लाह से। वो देखो एक बावला वहाँ से ही हा बंदर की जैसी आवाज़ निकाल रहा है। बहरहाल महमूद भाई मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, सही है ना? अच्छा हाँ सही है। तुम पेपर तोड़ो। अनिल भाई अभी डाई सेट कर रहे हैं। ये देखें ये पेपर है, वेटिंग चल रही है। बाबर पे वेट कर रहे हैं, पेपर लगेगा तो चलाएंगे। पेपर लगेगा तो चलाएंगे। क्या अबे वो चलाएंगे तो जब देखेंगे ना, मशीन चलेगी तो आप लोगों को फिर दिखाएंगे। भाइयों जैसा कि देख सकते हैं हमारे बाबर भाई हैं, ये ऑरेंज कलर बोलेंगे ना इसको, ऑरेंज कलर प्रिंट कर रहे हैं। मशीन चल रही है, डबल यूनिट सिंगल चल रहा है ना, यूनिट सिंगल चल रहा है, ये वाला यूनिट चल रहा है। और वो बॉक्स रखा हुआ है, देख सकते हैं बाकी है। ये वाली प्रिंटिंग भी करना बाकी है और अच्छा है, ये भी बाकी है। आपको मशीन दिखाते हैं। बाबर भाई ऑपरेटर है माशाल्लाह से हमारे। ये देख सकते हैं आप, मशीन चल रही है। ये है मशीन। और हमारे जो महमूद भाई पेपर तोड़ रहे थे वो ये देख सकते हैं आप। देखें ये देखें मशीन ये प्रिंटिंग कर रही है। पेपर यहाँ पे आ रहा है, पेपर यहाँ पे साधा जा रहा है। और देख सकते हैं ये वाला बॉक्स है, अभी हमारे पास ये इसका ऑर्डर है। देखें अब हम बनाने लगे हैं, ये वाला भी थोड़ी देर में बनेगा। इसका ऑर्डर आया हुआ है, कितना खूबसूरत लग रहा है। महमूद भाई इधर फ़ोन पे बात कर रहे थे, वो भागने लग जाता है फ़ौरन। ये प्रिंटिंग मशीन है। हाथ हिला रहे हो यार वो। हाँ देखा, सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कुछ लोग जो है ना वो कुछ बातें कर रहे हैं, कुछ क्या है। और ये हूँ मैं। और देखो पानी पीने जा रहे हैं, बोले मशीन चले जब। भाई उसके ऊपर भी बनाएंगे, मशीन चलेगी जब। अभी देखो फुल टाइम पास चल रहा है। और अब भाई साहब बात कर रहे हैं, मशीन बंद की हुई है। और बॉक्स का प्रिंटिंग के लिए दिया हुआ था, ये प्रिंटिंग भी नहीं किया। बहरहाल बॉक्स हमारा अभी ये वाला बनेगा, सही है। ऑरेंज कलर जैसे पहले रेड कलर का बना है वैसे ही। तो जी इसी वीडियो का हिस्सा है। देखें ये स्केल है, हमें स्केल भी इसमें इस्तेमाल करना होता है क्योंकि इसका जो साइज़ होता है वो साइज़ बांधना पड़ता है। यानी कि ये यहाँ पे स्केल नज़र आ रहा है, यहाँ से लेके और इस ब्लेड तक, ये ब्लेड है, ये ब्लेड तक हमने स्केल नापना होता है, ठीक है ना। यानी पिन बनानी होती है, पिन बना के फिर हमें इसकी कटिंग करनी पड़ती है। आप लोग देख सकते हैं ये सारा हम लोग काटते रहते हैं, काफ़ी सारी कोर काटते हैं। और ये स्केल है, सही है, जिसको पंजाबी में और पाकिस्तान में इसको गुनिया बोलते हैं। अभी आपकी लैंग्वेज में इसको क्या बोलते हैं ये तो मुझे नहीं मालूम। बहरहाल कमेंट सेक्शन में बताइएगा किसकी लैंग्वेज में क्या क्या बोलते हैं इसको। हमारी लैंग्वेज में तो इसको गुनिया बोलते हैं। और ये बहुत काम आता है, कॉर्नर कट बनाना हो या कुछ भी करना हो, ये उसके बहुत काम आता है, सही है ना। स्केल टाइप का भी काम करता है और कॉर्नर का भी काम करता है। देखिए इसके अंदर ऊपर कॉर्नर भी बना हुआ है, ये इस तरह काम करता है। तो आप देख सकते हैं ये गुनिया है और इससे हमने इसका साइज़ नापा था। इसका जो साइज़ हमारा निकला वो ये है, ये साइज़ है, आप देख सकते हैं ये 8.3 है, 8.3 है। और हम इसका जो टॉप काटते हैं वो 3.2 काटते हैं, टोटल जो साइज़ है ना उसका। और इसका 8.3 है। तो हम लोग काम स्टार्ट किया हुआ है, जारी किया हुआ है। और आपको हमने पहले भी वीडियो बना के बताई थी, अभी भी बना के बता रहे हैं। तो इसको स्केल बोलते हैं। मैंने कहा भाई लोग पूछेंगे कि भाई ये क्या चीज़ है और किस तरह ये कटता है, ये इस तरह कटता है। अच्छा इसके लिए ग्लव्स होना ज़रूरी है। ग्लव्स देख सकते हैं मैंने भी पहने हुए, क्योंकि आपका ये इसका रुआं होता है, ये बारीक बारीक सा, इससे कट भी सकते हैं आपके हाथ। तो आप ग्लव्स पहनेंगे अच्छा होगा। कार्टन बनाया था, कार्टन खाली हो गया था, अभी कार्टन दोबारा। आपको बताया था ना कि मैं आपको जाके दिखाऊंगा। ये देखिए ये कटा हुआ रखा हुआ है सब कुछ, ये सारे बॉक्स कटे हुए। वो ये चीज़ है, लाइट जला लेता हूँ मैं आपके लिए, ऑन कर लेता हूँ। ये देखिए ये वो चीज़ है जो हम
पहले ऐसे लंबे में लेकर आए, फिर ऐसा था, इस मशीन में लगाएंगे और इस मशीन में किस तरह कटता है वो भी हम आपको दिखाएंगे। ठीक है, ये देखें, ये वेस्ट हुआ थोड़ा सा, ये पड़ा हुआ और VIP सा बॉक्स बनेगा। जैसे आपने देखा था, बॉक्स भी दिखाएंगे। पहले हमने आपको दिखाया था वो वाला, अब ये वाला, तो ये सही है, ये वाला सही है, वो ख़राब है, वो वाला ख़राब है। उसका थोड़ा सा ये जो राउंड में होता है ना, ये राउंड में यूं दब गया ऐसे करके। अभी आपको इसकी मशीन भी दिखाएंगे कटता कैसे है। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि देख सकते हैं मैं इन चीज़ों की कटिंग कर रहा हूँ। ये है तो ख़राब, ये चीज़ ख़राब है, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं ये चीज़ ख़राब है, लेकिन अब यहाँ से ये रखा हुआ है, ठीक है, इसको लेके जाना है। और मज़ीद ये भी देख सकते हैं, ये भी रखा हुआ है, और भी आपको दिखाऊंगा मैं। ये इसका बनता है बॉक्स भी दिखाऊंगा मैं आपको। जैसे हमने आपको दिखाया था पहले, ये वो बॉक्स है, ये देख सकते हैं आप, ये बन गया है अभी। इसके अंदर एक अदद ये भी डला हुआ है, अंदर ये है, और ऐसा करके पैक हो जाता है। ये वो बॉक्स है, आप देख सकते हैं हमने बॉक्स बनाया था, इसको राउंड बॉक्स बोलते हैं। और कैसा है चेक करें, ये अंदर से ऐसा दिखता है, अंदर ब्लैक है, इधर भी ब्लैक है, और ये ऐसे पैक हो जाता है। ये हमारा ऑर्डर कंप्लीट हो गया है। ये हम दूसरा ऑर्डर बनाएंगे, दूसरा बॉक्स है, वो भी हम आपको दिखाएंगे दूसरी वीडियो में। इसमें आप देख सकते हैं ये इसका टॉप है, ठीक है, ये टॉप है, आप देख सकते हैं ये टॉप है, और पहले जो हमने आपको दिखाया था वो बॉटम था। ये छोटा साइज़ है, इसमें तकरीबन ये 3.2 है, और इसमें वाइट भी आता है, ये देख सकते हैं, ये वाइट है, वाइट आता है ये, और ब्राउन भी आता है। जिस तरह आपको चाहिए होगा वैसा मिलेगा। आप ये देख सकते हैं, ये देखें रखा हुआ है। और यहाँ पे ये बॉक्स में भी पड़ा हुआ है, और मज़ीद आपको दिखाएंगे, बॉक्स भी दिखाते हैं इसका।